हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 3 जो कि है मीठी बोली। पाठ परिचय। प्रस्तुत कविता में कवि कोयल और बुलबुल के माध्यम से मीठी बोली अर्थात मधुर वचन बोलने का महत्व बता रहा है। इसमें हम एक कविता पढ़ने वाले हैं जिसके माध्यम से हमें मीठा बोलने की सलाह दी गई है। चलो कविता पढ़ते हैं। काली कोयल कूक रही है, मिश्री सी कानों में घोल रही है, इसकी बोली कितनी प्यारी सबको यह लगती है न्यारी। कोयल है वो बहुत मीठा गा रही है, ऐसा लग रहा है जैसे कानों में मिश्री घोल रही है। इसकी बोली सबको बहुत प्यारी लगती है। काव काव करता है कौवा, दूर दूर की खबर है लाता, आ रहा है कोई अतिथि हमको वह यह बतलाता। और जो कौवा है वो काव काव करता है, दूर दूर की खबर लेके आता है, कोई अतिथि कोई मेहमान आ रहा है उसका हमें बताता है। बुलबुल मीठा गाना गाती, सबका दिल है बहलाती, सुंदर सुंदर पंख पसारे दूर देश तक है जाती। बुलबुल जो है वो मीठा गाना गाती है और सबके दिल को बहलाती है। सुंदर सुंदर पंख पसारे मतलब सुंदर सुंदर पंखों से दूर देश तक चली जाती है। बच्चों सबसे मीठा बोलो, सबके प्यारे बन जाओगे, बन जाएंगी बिगड़ी बातें काम सभी के तुम आओगे। बच्चों सबसे मीठा बोलो, सबके प्यारे बन जाओगे, बन जाएंगी बिगड़ी बातें काम सभी के तुम आओगे। कभी हमें सलाह देता है कि बच्चों हमें सबसे मीठा बोलना है और मीठा बोलने की वजह से तुम सबके प्यारे बन जाओगे। जो भी बिगड़ी बातें मतलब आपस में जो भी लड़ाई झगड़े होंगे वो सब सही हो जाएंगे और आपस में सब लोग मिलजुल कर रहेंगे। इस कविता से हमें क्या शिक्षा मिलती है, चलो बच्चों देखते हैं। शिक्षा, हमें हमेशा सबसे प्यार से और मीठे शब्दों में बात करनी चाहिए क्योंकि मीठी बाणी से सभी के दिल जीते जा सकते हैं। कभी हमें यहाँ पे सलाह देता है कि हमें सबसे मीठा बोलना है और प्यार से बात करनी है और मीठा बोलने की वजह से हम सभी का दिल जीत सकते हैं। आगे बच्चों हम इस कविता का एक्सरसाइज पार्ट सॉल्व करने वाले हैं जो कि है आपने कितना सीखा। मौखिक, हमें इन प्रश्नों के उत्तर मौखिक देने हैं, इनके उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न, कोयल का रंग कैसा होता है? तो कोयल का रंग काला होता है। नेक्स्ट, कोयल सबको प्यारी क्यों लगती है? क्योंकि वो बहुत मीठा गाती है इसलिए कोयल सबको प्यारी लगती है। कविता में सबको कैसा बोलने के लिए कहा गया है? तो कविता में सबको मीठा बोलने के लिए कहा गया है। आगे बच्चों लिखित दिए गए विकल्पों में से उचित विकल्प चुनकर सही का निशान लगाइए। अब हमारे पास इस कविता से रिलेटेड एक प्रश्न है, उसके 4 ऑप्शंस है, उनमें से एक ऑप्शन सही है, वहां पर हमें ये राइट का टिक लगाना है। चलो देखते हैं कविता में कौन सा पक्षी मिश्री सी मीठी बोली बोलता है। तो ऑप्शंस है हमारे पास में कौवा, बुलबुल, कोयल, कबूतर। तो मिश्री सा कौन बोल रहा था? कोयल। नेक्स्ट, कौवा क्या करता है? ऑप्शन है मीठा गाता है, दूर दूर की खबर लाता है, नाचता है, घोंसला बनाता है। तो दूर दूर की खबर लाता है। नेक्स्ट, कविता की पंक्तियां पूरा पूरी कीजिए। आपको ऊपर दी हुई कविता को फिर से पढ़ना है और इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है, ये आप खुद से करेंगे। रिमेनिंग एक्सरसाइज पार्ट ये भी आपको अपने होमवर्क में करना है। आई होप आपको ये कविता समझ आई होगी। थैंक यू।